रिंगटोन पर गाना सुनने का क्या गुनाह होगा। जब हम किसी को कॉल मिलाते हैं तो बाज़ दफ़ा रिंगटोन पर गाना लगा होता है, तो कॉल करने वाले को गाना सुनने का गुनाह तो नहीं मिलेगा। साजिद साहब इंडिया से। नहीं जी, गाना सुनने का गुनाह नहीं मिलेगा। वो सुन थोड़ी रहा है, वो तो कॉल मिला रहा है, वो तो खुद ब खुद एक कान में आ रहा है। तो आप गौर न लगाएं, उस पर ध्यान न दें, उससे लज्जत हासिल न करें। तो अगर आपने जानकर ध्यान लगाया, उससे लज्जत हासिल करना शुरू कर दी, फिर गाना सुनने का गुनाह होगा। तो वैसे रिंगटोन पे गाने नहीं लगाने चाहिए, ये गलत करते हैं।